वर्जन है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम है, ये माल फंक्शन की लाइट व्हीलिंग करता है और चलने के बाद ये व्हीलिंग मारता है। बंद करके स्टार्ट किए तो सही, वाइब्रेशन ज़्यादा है एक्सीलेटर लेने पर और फीलिंग आ रहा है कि कोई सिलेंडर मिस फायरिंग हो। और ये जब भी लाइट व्हीलिंग करता है तो आपका प्लग और चाहे इंजेक्टर काम नहीं कर रहा होता है, तभी करते हैं इसको डायग्नोस, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। स्कैनर लगा के चेक करते हैं, कौन सिलेंडर मिस फायरिंग है वो स्कैनर से पता चल जाएगा। वायरिंग कटा हुआ है कि प्लग डैमेज है कि इग्निशन कॉइल है कि इंजेक्टर चौक है, करते हैं देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो स्कैनर में जो फॉल्ट आ रहा है P0300, P0302, P0301, देख सकते पीछे से ये साउंड मार रहा है वाइब्रेशन। अब देख सकते हैं इंजन में वाइब्रेशन ज़्यादा है। रीड डाटा स्ट्रीम, ड्राइव डेटा में चेक करते हैं कितना बार मिस फायरिंग कौन सिलेंडर कर रहा है। तो यहाँ पे चारों सिलेंडर मिस फायरिंग कर रहा है और 1-2 सबसे ज़्यादा कर रहा है। तो 1 नंबर और 2 नंबर में फायरिंग का फॉल्ट है, ऐसे सब है, लेकिन ये दोनों ज़्यादा है। देखते हैं कपलर निकाल के। ये कपलर जो है इसका निकला हुआ है, ये बात नहीं होता जिसकी वजह से प्रॉब्लम है। ठीक है, तो गाड़ी स्टेबल हो गया है। एक्सीलेटर लीजिएगा, ये कपलर हमने रिपेयरिंग कर दिया है, ओके हो गया है। ये दोनों का कपलर मिसिंग था, सही है और एक्सीलेटर भी सही हो गया, एक्सीलेटर भी सही हो गया, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। ये 1-2 का कपलर मिसिंग कर रहा था, एक का निकला हुआ था, एक का लगा हुआ था कोई काम करना, इसको रिपेयरिंग कर दिया, ओके हो गया। यहाँ से जो साउंड आ रहा था वो भी खत्म हो गया। तो गाड़ी को कर रहे हैं टेस्ट ड्राइव, गाड़ी हमारी कंप्लीट हो गया है। तो उसका कपलर 1 और 2 का मिसिंग था, जिसको हम रिपेयरिंग करके लगा दिए। एक निकल जा रहा था, उसमें टाई क्लिप मार दिया। अब देखते हैं टेस्ट ड्राइव करके क्या दिक्कत सही है कि नहीं है। अभी तक फर्स्ट क्लास है, कोई दिक्कत नहीं है, वाइब्रेशन भी ख़त्म हो गया और ये लाइट जो माल फंक्शन का बिलिंग कर रहा था वो भी चला गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हमारा गाड़ी कंप्लीट हो गया है। ओके, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। लाइक एंड सब्सक्राइब।